वेलकम बैक टू माय चैनल ब्यूटी विद निगार। गाइस कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स। विंटर आते ही हम बहुत अवेयर हो जाते हैं, खास तौर से अपने बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चों को ठंड का असर बहुत जल्दी होता है। बार बार उनको नज़ला, खांसी, जुकाम, सीने की जकड़न होती है। इससे बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं गाइस, और उनके साथ साथ उनके पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो गाइस ज़रूरत है अवेयर रहने की, सर्दी से, ठंड से अपने बच्चे को बचाने की। तो गाइस आज मैं जो आपके साथ रेमेडी शेयर कर रही हूँ, ये बहुत ही नेचुरल और इफेक्टिव नुस्खा है। आप इसको यूज करिए और विंटर में आपका बच्चा हंसता, खिलखिलाता और मुस्कुराता रहेगा, उसको ठंड का असर नहीं होगा। खांसी, नज़ला, जुकाम, सीने की जकड़न, ये सारी चीजें बिल्कुल चली जाएंगी, बहुत ही ज्यादा राहत पहुंचाएगा। गाइस आई होप कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, क्योंकि वीडियो आज का थोड़ा टॉपिक मैंने चेंज किया है। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी मैं बहुत अच्छे वीडियोस आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। और थैंक यू सो मच, अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरह से बनाए रखिए और देखते रहिए मेरा चैनल ब्यूटी विद निगार। गाइस तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन डेली मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो की वो कौन सी रेमेडी है जिसको इस्तेमाल करके हम अपने बच्चे को बार बार होने वाली सर्दी, खांसी, जुकाम और सीने की जकड़न से दूर रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस रेमेडी को बनाने के लिए यहाँ पर आपको ले लेना है 1 टीस्पून मेथी। गाइस मेथी की तासीर गर्म होती है, ये ठंडक में हमें गर्मी देती है और इसमें पाए जाने वाले विटामिन्स हमारे बहुत ज़्यादा काम के हैं, बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं मेथी के। क्योंकि गाइस सर्दियों में अगर हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो हमारे बॉडी को ये गर्म रखती है और इसकी तासीर गर्म होने की वजह से ठंड का असर ये कम करती है। तो गाइस 1 टीस्पून इस तरह से आपको मेथी ले लेना है। इसके बाद मैं यहाँ पे ऐड करने वाली हूँ 1 टीस्पून अजवाइन। तो आपको 1 टीस्पून अजवाइन लेना है। गाइस अजवाइन बहुत ज़्यादा गर्म होती है और विंटर में अगर किसी तरह का नज़ला, जुकाम, खांसी है तो अजवाइन काफ़ी हद तक साबित होती है उसको ठीक करने में। इम्यून सिस्टम को ये हमारे स्ट्रॉन्ग करती है। और बात हो अगर सर्दी, खांसी की, तो इसका कई तरीके से हम यूज़ करते हैं। तो अजवाइन में वो तासीर है कि ये ठंडक को ख़त्म करती है और बॉडी को ये हमारे वार्म रखती है। तो इस तरह से आपने 1 टीस्पून आपको ले लेना है अजवाइन। अब यहाँ पे हमें ले लेना है 5 से 6 कलियाँ लहसुन की। लहसुन गाइस बहुत ज़्यादा गर्म होती है और इसकी तासीर भी बहुत ज़्यादा गर्म होती है। ये तीनों ही चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ही ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं जिनके, और हमारी बॉडी को ये वार्म रखते हैं इसकी तासीर गर्म होने की वजह से। तो गाइस लहसुन ठंड का असर कम करती है। आपको इनको छीलना नहीं है और बिना छीले हुए ही ऐसे आप इस तरह से तोड़ लीजिए इनको, और आपको तोड़ने के बाद इसमें आपको डाल देनी है ये सारी चीज़ें। तो गाइज अब लगभग हाफ कप आपको कड़वा तेल इसमें ऐड करना है। गाइज याद रखिएगा कि प्योर सरसों का तेल होना चाहिए, और कच्ची घानी तेल भी आप ले सकते हैं क्योंकि वो प्योर और नेचुरल होता है। तो हाफ कप कड़वा तेल आपको इसमें ऐड कर लेना है इस तरह से, ये देखिए। और अब इनको हमें गैस पे लगकर धीमी आंच में पकाना है। तो गाइज़ इस ऑयल को अब आपको लो फ्लेम पे रख देना है और इसको तब तक पकाना है जब तक कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल जल ना जाएं। फ्रेंड्स आप देख सकती हैं ये सारी चीज़ें हमारी बिल्कुल जल चुकी हैं। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इस तेल को हम ठंडा कर लेंगे। ये ऑयल बिल्कुल ठंडा हो चुका है और इस ऑयल में इन सारी चीज़ों की जो भी तासीर थी वो आ चुकी है। तो अब आप इस ऑयल को किसी बॉटल में भर कर रख लीजिए। तो गाइस इस ऑयल को आप बनाकर स्टोर करके किसी बॉटल में रख लीजिए और डेली रात में हल्का सा गुनगुना करके इस ऑयल को अपने बच्चे के हैंड्स पे, उसकी हथेलियों पे, उसके पैर के तलवों पे, उसकी गर्दन पे, सीने पे और हेयर में भी आप इसको अप्लाई कर सकती हैं। स्पेशली कान के पीछे भी आप इसको अप्लाई करिए। तो गाइस आपका बच्चा सर्दियों भर हंसता मुस्कुराता रहेगा, उसको ठंड का असर नहीं होगा और सीने की जकड़न, सर्दी, जुकाम, नज़ला, बुखार, ये सब बिल्कुल छूमंतर हो जाएगा। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब माय चैनल, क्योंकि आगे भी मैं आपके लिए बहुत अच्छे वीडियोस लेकर आने वाली हूँ। तो ब्यूटी और फैशन से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल ब्यूटी विद निगार। और गाइस मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर भी कीजिए। तो तब तक के लिए गाइस हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए मेरा चैनल ब्यूटी विद निगार। टेक केयर, बाय बाय।